लोग सोचते हैं कि उबासी सिर्फ नींद आने की वजह से होती है, लेकिन साइंस के पास आज भी इसका कोई एक फाइनल जवाब नहीं है। सो लेट्स डिकोड इट। वैज्ञानिक उबासी को एक कॉम्प्लेक्स रिफ्लेक्स मानते हैं। रिसर्च बताती है कि उबासी हमारे ब्रेन का टेम्परेचर रेगुलेट करने, अलर्टनेस को थोड़ी देर के लिए बढ़ाने और सोशल कम्युनिकेशन में एक अहम रोल निभा सकती है। इसीलिए हम सिर्फ नींद में ही नहीं, बल्कि बोरियत, स्ट्रेस या किसी और को उबासी लेते देखकर भी उबासी लेने लगते हैं। ये साइंटिफिकली बिल्कुल सच है, क्योंकि उबासी का सटीक कारण अभी तक पूरी तरह से साबित नहीं हुआ है। लेकिन किसी और को उबासी लेते देखकर हमें भी उबासी क्यों आ जाती है?